अरे बल्लू, अकेला आज भी नहीं आ गया क्या? बहुत देर हो गया। पता नहीं यार, चलो ये सब छोड़ो, हम लोग खेलते हैं। बच्चों शांत हो जाओ। सर अकेला आज भी नहीं आएगा क्या? वो आज नहीं आएगा। क्यों सर? क्योंकि उसके नाना जी का देहांत हो गया है तो वो वहीं पे गया है। बच्चों, क्योंकि उसके नाना जी का देहांत हुआ है तो हम सब उनके लिए 2 मिनट का मौन रखेंगे। ठीक है सर। तो चलो सब अपनी अपनी जगह पे खड़े हो जाओ और 2 मिनट के लिए शांत रहो। रुको रुको, चलो बताओ अभी पादले की आवाज कहाँ से आई? सर हमें नहीं पता। फिर किसने पादा? रुको सर, मैं पता लगाता हूँ। आधा पादा किसने पादा? इसने नहीं, उसने पादा। सर उंगली तो आपके तरफ रुकी, इसका मतलब आपने ही पादा। क्यों बे झूठ बोल रहा है? जल्दी बता वरना सबको मार पड़ेगी। रुको सर, इसने पादा। अब देख तू, अब तू गया बेटा, तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। बैगन